लोग नाम पे जाते हैं, लोग कहते हैं बियर मत पियो खराब होती है। बियर में 6%, खांसी की दवाई में 40% अल्कोहल होता है। समझदार लोग बियर नहीं पीते, खांसी की दवाई लाते हैं, फेंसिडिल, नीट फेंसिडिल पी लेते हैं और फिर ऐसे ऐसे झूमते हुए चलते हैं, कोरेक्स पी के, आयोडेक्स खा लेते हैं कई लोग। तो पता है आपको, मजाक नहीं कर रहा हूँ, सच में आयोडेक्स को ब्रेड पे लगा के खा, अरे सच कह रहा हूँ मैं, ये नहीं कह रहा कि आप ट्राई करके देखें, लेकिन कई लोग ऐसा करते हैं।